एक मासूम बकरी को कुछ कसाई जबरदस्ती पकड़कर ट्रक में भरकर ले जा रहे थे। रास्ते में बकरी खिड़की से झांकती है और देखती है कि उसे एक बूचड़ खाने में ले जाया जा रहा है, जहां सैकड़ों जानवर पिंजरे में बंद हैं और डर से कांप रहे हैं। यह देखकर बकरी डर जाती है, लेकिन फिर हिम्मत जुटाकर ट्रक की रस्सी तोड़ देती है। वह दौड़ती है और बाकी जानवरों को भी पिंजरे से आज़ाद कर देती है। सब खुश हो जाते हैं, लेकिन बकरी उदास हो जाती है क्योंकि अभी तक किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।